الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي حمد و ثنا تعریف توصیف کبریائی بڑائی بزرگی تسبیح و تقدیس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جو وحدہ لا شریک جو اس کائنات کا خالق کریٹر آف یونیورس ہم سب کا الہاد ہے رب العالمین جو بہترین منتظم اور دنیا کی نظم و نسق کو چلانے والا بہترین مدبر ہے ماسٹر آف ورلڈ ہے میت مردہ سے زندہ چیز کو نکالنے پر قادر ہے زندہ سے مردہ چیز کو نکالنے پر قادر ہے زندگی دینے پر قادر ہے زندگی لینے پر قادر ہے یحب لمن یشاء اناثا ویحب لمن یشاء الذکور وہی بیٹے دیتا ہے وہی بیٹیاں دیتا ہے وہ جس کو چاہے بیٹا دے جس کو چاہے بیٹی دے جس کو چاہے بیٹا بیٹی دونوں دے جس کو چاہے کچھ نہ دے
بس وہ اعلیٰ کل شیء قدیر ہے، ہر چیز پر قادر ہے، اس کے دست قدرت سے کوئی چیز باہر نہیں ہے۔ اسی سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ الٰہی العالمین درود و سلام کے بے شمار پھولوں کی بارش فرما احمد مصطفیٰ پر، ذر کائنات پر، محسن انسانیت پر، رحمت العالمین پر، سید ولد آدم پر، سید الثقلین پر، امام الجن والانس پر، امام الانبیاء پر، مکہ و مدینہ کی گلیوں کے سردار پر، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مطہرہ پر اللہم صلی وسلم وبارک علیہ۔ اس علاقے میں یہ میری کوئی پہلی آمد نہیں ہے، کئی بار آ چکا ہوں، اور پچھلی سال جو گزشتہ سال میں نہیں آ سکا تھا، آپ لوگوں کا پروگرام اکثر اسی مہینے میں ہوتا ہے دسمبر میں، اور پچھلی سال بھی مجھ سے پروگرام لیا گیا تھا، لیکن میں بھی انسان ہوں اور انسان بہت سی مجبوریوں پر مبتلا ہوا کرتا ہے، انسان کے سامنے ہی حالات اتار چڑھاؤ کے نشے و فراز سے آتے ہیں، اور میں یہ مانتا ہوں کہ جس انسان کو زندگی میں کبھی دکھ نہ پہنچتا، تکلیف نہ پہنچتا ہو، وہ انسان ہی رہے، جس کو دکھ ہی دکھ پہنچے اور خوشی نہ ملے وہ بھی انسان نہیں رہے۔ خوشیاں اور غم دونوں ایک انسان کی زندگی میں آئے اور آتی ہی ہیں، اور اسی سے پتہ چلتا ہے کہ غریبوں کا درد کیا ہوتا ہے، مجبوروں کی مجبوری کیا ہوتی ہے، بے قصوں کی بے قصی کیا ہوتی ہے، مفلسوں کی مفلسی کیا ہوتی ہے، تلاشوں کی تلاشی کیا ہوتی ہے، یہ تبھی پتہ چلتا ہے۔ آپ کو کبھی بیماری نہیں ہوئی، کبھی آپ بیمار نہیں ہوئے، اس لیے غریب انسان کے بیٹے کو کینسر ہے، اس غریب انسان کے بیٹے کے کینسر کا درد آپ تبھی لگا سکتے ہیں اگر آپ کو بھی کبھی بیماریاں پہنچی ہو، دکھ ہوا ہو، تکلیف پہنچی ہو، آپ نے کبھی فاقہ نہیں کیا ہو، کبھی آپ بھوکے نہیں سوئے ہو، تو آپ کو غریبوں کی غریبی کا احساس نہیں ہو سکتا۔ فاقہ کش لوگوں کی فاقے کا احساس نہیں ہو سکتا ہے۔ کیا ہو گیا بھائی؟ تو ایک غریب کی غربت کا حال آپ تبھی پتہ لگا سکتے ہیں، مفلس کی مفلسی، جب آپ کو غموں نے چھوا ہو۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خوشی بھی آئی ہے، غم بھی آئی، خوشیاں آئیں، بہت بڑی بڑی خوشی آئی، اور نبی کے اوپر جب غم کے پہاڑ ٹوٹے تو بڑے بڑے غم ایک ہی سال میں، ابو طالب کا انتقال، اسی سال حضرت خدیجہ کا انتقال۔ ابو طالب نبی کے لیے ہر وقت مدد کے لیے تیار، کوئی بھی کافر جب جتنی بھی تکلیف نبی کو آتی تھی اپنے اوپر لے لیتے، تو ہوتی ہے کہ اسٹیج پر اتنے لوگوں کو بٹھا لیتے ہیں کہ دوسرے لوگوں کو بٹھا لیتے ہیں، ٹھیک ہے
स्टेज पे बैठने वाला हर आदमी समझता है नरेंद्र मोदी बन गए। आता जाता कुछ ना हो, दो मिनट के लिए माइक दे दे तो सलाम भी नहीं कर पाएगा, लेकिन स्टेज पे बैठने का शौक है बस। भाई बंद करो। तो अबू तालिब का इंतकाल, जो नबी की बड़ी मदद किया करते थे, और उसी साल नबी अकरम की बीवी हजरत खदीजा का इंतकाल। सबसे ज्यादा नबी से मोहब्बत करने वाली और नबी की चहेती बीवी हजरत खदीजा का भी उसी साल इंतकाल। खदीजा के इंतकाल और अबू तालिब के इंतकाल से नबी अकरम को जो गम पहुंचा, जो दुख पहुंचा, आप इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि उस साल का नाम ही पड़ गया। अल्लाह के नबी ने उस साल का, उस ईयर का, उस वर्ष का नाम ही रख दिया आमुल हुज़्न, गम का साल। परेशानियां इंसानों के सामने ही आती हैं, नहीं आ सके। अब इस साल आपके सामने आए तो माहौल अजीब सा दिख रहा है, ऐसा लग रहा है कि आप सुनने नहीं आए, सुनाने आए। मैं जानता हूं आपकी तादाद ज्यादा है, वहां से यहां तक आने में मुझे कितनी दिक्कत हुई, कितनी परेशानी हुई, मुझे मालूम है। ये लेडीज कभी इस तरीके से नहीं बैठी है आपके यहां। जलसों का पूरा मकसद ही फौत हो जाए, पर्दे का एहतमाम खत्म हो जाए, मर्दों के बैठने की जगह पर लेडीज आकर बैठ जाए, अभी ऐसा नहीं हुआ। और अब हो रहा है तो उसको थोड़ा सा कॉपरेट कीजिए। मैं बतला रहा हूं माहौल ठीक नहीं है आपके इलाके में। लेडीज की आई हुई कसरत और लड़कों का उन्हीं लेडीज की तरफ भागना, मुझे डर है कि कोई हादसा रू ना माना। मैं बहुत जल्दी पढ़ लेता हूं किसी चीज को, बहुत जल्दी समझ लेता हूं किसी चीज को। मैंने अपना खतरा बतला दिया है, अंदेशा बतला दिया है कि इस चीज पर हमारे वॉलंटियर नजर डालें, गौर करें, अल्लाह ना करे कि कोई हादसा हो और दीनी जलसे और इजलास बदनाम हो। हालात अच्छे नहीं है आपके यहां। जिस तरीके से हमको आने में परेशानी हुई और वहां किस तरीके से धक्का धुक्का हो रहा है और जानबूझकर हो रहा है, ये तमाम चीजें हम बहुत जल्दी पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं, लेकिन हमारी आदत नहीं है कि हम किसी को पकड़ के वहां पर समझाने शुरू कर दें और लेक्चर देना शुरू कर दें। हम नाम भी नहीं ले सकते यहां। कंट्रोल कीजिए इस चीज को, अल्लाह रहम फरमाए हमारे जैसे। आप जरा नजर डालिए, खदीजा से कितनी मोहब्बत थी नबी अकरम, और हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा का वो बयान देखिए, जब हजरत जिब्राइल गारे हिरा में आए, नबी अकरम को पकड़ा, कहा इकरा या मोहम्मद, आए मोहम्मद पढ़ो, और अल्लाह के नबी कहते मा अना बिकारी, में पढ़ा हुआ नहीं हूं। दबाते हैं हजरत जिब्राइल और छोड़ देते हैं, और छोड़ने के बाद कहते हैं इकरा या मोहम्मद पढ़ो, आपने फिर कहा कि मैं पढ़ना नहीं जानता हूं, फिर दबाते हैं और फिर छोड़ देते हैं। तीन बार कहा जा रहा है कि इकरा या मोहम्मद पढ़ो पढ़ो पढ़ो, और आप तीनों बार कह रहे हैं माना बिकारी में पढ़ा हुआ नहीं, माना बिकारी में पढ़ा हुआ नहीं, और इतनी जोर से हजरत जिब्राइल दबाते हैं कि अल्लाह के नबी खुद फरमाते हैं कि मुझे ऐसा महसूस हुआ कि कहीं मेरी जान न चली जाए। उसके बाद छोड़ दिया, फिर कहा इक्रा बिस्म रब्बिकल लजी खलक, खलकल इंसान मिन अलक, इक्रा व रब्बुकल अकरम लजी अल्लम बिल कलम, अल्लम अल इंसान मा लम यालम। ये आयत नाज़िल हुई, अल्लाह के नबी डर गए। उस रात जो हादसा रूनमा हुआ, जो हादसा पेश आया, उस हादसे
की पाडाश में आप डर गए, कौन आया था, किसने कहा था मुझे पढ़ो। आज से पहले तो कभी ज़ारे हेरा में नहीं आया करता था, मैंने कभी उसको इस शक्ल में नहीं देखा, वो था कौन। ये आयतें लेकर आया है कौन था वो, आज से पहले मैंने उसको कभी नहीं देखा, उसने तो मुझे इतनी जोर से दबाया कि मेरी जान जाते जाते रह गई। फिर ना जाए उड़ते हैं गारे हीरा छोड़ देते हैं, और रात ही को गारे हीरा छोड़ कर भागते हुए अपने घर आते हैं और अपनी बीवी हजरत खदीजा से कहते हैं, जम्मिलूनी जम्मिलूनी, खदीजा मुझे चादर उड़ा दो, खदीजा मुझे चादर उड़ा दो। फजम्मलू, हजरत खदीजा ने उनको चादर उड़ा दी। जब चादर उड़ा दी गई, हत्ता यज़हबानुर रौ, हत्ता ज़हबानुर रौ, जो डर था, जो आपके दिल में खदशा, जो खशियत, जो डर बसा हुआ था, वो जब निकल गया। हजरत खदीजा सर पे हाथ फेर रही हैं, पूछ रही हैं क्या हुआ। आपने अपना पूरा वाकया बयान कर दिया। अरे खदीजा, आज मैं गारे हिरा में था, रोजाना में अल्लाह की इबादत में लगा रहता था, आज भी अल्लाह की इबादत में लगा हुआ था, रात में अंधेरे में कोई आया मेरे पास, उसने कहा पढ़ो, मैंने कहा मैं पढ़ना नहीं जानता, उसने मुझे इस जोर से दबाया, मुझे डर लगा कहीं मेरी जान न चली जाए, तीन बार दबाया तीन बार छोड़ा। खदीजा मुझे डर लगता है, लकद खशीतु अला नफ्सी, खदीजा मुझे डर है कि कहीं मेरी जान न चली जाए। तो खदीजा कैसे तसल्ली दे रही है, एक बीवी का क्या काम हो, एक बीवी का क्या काम होना चाहिए, जरा गौर कीजिए। हजरत खदीजा धारस बना रही है और तसल्ली देते हुए कहती है, तशफी देते हुए कहती है, कल्ला वल्लाहि ला युज़ीक अल्लाहु अबदा, इन्नक लतसिलु रहम وتحمل الكلا وتكسب المعدوم وتقري السيف وتعين على نوائب الحق۔ یہ ہے بخاری شریف کی حدیث کے کتاب و بدل وحی کے الفاظ۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث کو کتاب و بدل وحی میں لائے۔ اب آپ اندازہ لگائیے خدیجہ نے جو تعریف کی ہے اللہ کے رسول کی، یہ نبی بننے سے پہلے کے اخلاق کے اندر۔ कल्ला नहीं, क्यों डर रहे हैं आप, क्यों खतरा है आपको अपनी जान जाने का, नहीं कुछ नहीं होगा, हरगिज नहीं, क्यों, वल्लाह अल्लाह की कसम, खदीजा कसम खा रही है और नबी को कसम खाकर यकीन दिला रही है, क्या, इन्नका लतसिलुर रहम, आप तो रिश्तेदारियों को जोड़ते हैं, आपके अखलाक तो यह है कि आप लोगों को लड़ाते नहीं है, आप लोगों को जोड़ते हैं, रिश्ते नाते जोड़ते हैं। वतहमिलुल कल्ला, आप तो मजदूरों का बोझ अपने सर पर उठाकर उनको उनके घर तक पहुंचा देते हैं। कोई दबा जा रहा है, बहुत सा सामान अपने सर पे लादा हुआ है, तो आप उनका बोझ अपने सर पर लाद कर उसके घर तक पहुंचा करते हैं। वतक्सिबुल, जिनके पास खाने पीने को कुछ नहीं होता है, आप कमा कर उसको खिला देते हैं, आप मेहनत मजदूरी करके लाते हैं और उसका पेट भर देते हैं। वतक्रिज़ैफ, आपके घर पर कोई मेहमान आता है तो आपके घर से खाना खाए बगैर नहीं जाता, आप मेहमान की मेहमान नवाजी करते हैं, खुद आपके पास खाने को कुछ नहीं है लेकिन इसके बावजूद आप मेहमान के साथ हम तलब साथ कोशिश करते हैं वो भूखा न जाने पाए। وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ, اور جو بیچارہ راستہ بھول گیا ہے, راستہ بھول گیا ہے, بھٹک گیا ہے, آپ اس کو صرف راستہ بتاتے نہیں ہیں بلکہ آپ اس کو اس کی منزل تک پہنچا دیتے ہیں۔ مثلا مجھ سے کوئی آدمی کہے صاحب یہاں سے کشن سے جانے کا راستہ کیا ہے, میں مجھے معلوم نہیں, میں بھول گیا, تو ایسے چلے جانا لیفٹ اور رائٹ, یہ نہیں, آپ اس کو اس کی منزل تک پہنچا دیتے ہیں, لے کے چلیے اور تعین والا نوائے بلا, اندازہ لگا رہا ہے کہ اخلاق تھا
और बीवी बयान कर रही है, आप तो ऐसे फिर आपको अपनी जान का खतरा, आपके ऊपर भूत प्रेत का असर नहीं। अतुअईन वाला नवाए बिल्ला, पहली सिफत क्या है, पहली सिफत क्या है, इन्नक लतसिलु रहिम, आप रिश्तेदारियों को जोड़ते हैं। हम लोगों में से कितने लोग यहां बैठे होंगे जो किसी से नाराज होगा, कोई अपने चचा से, कोई अपने बाप से, कोई अपनी मां से, कोई अपने भाई से, कोई अपने भतीजे से, कोई अपनी खाला से। अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला को ताइफ गए, थके हुए थे, लोगों ने उनसे कहा जोहर की नमाज के बाद, आज मक्के से आप आए हैं, अल्लाह के नबी का जमाना आपने देखा है, नबी के पास साथ उठे बैठे लेटे सोए जाके खाए पिए, आप मुझे कोई नबी अकरम की हदीस सुनाइए, आप मुझे कोई नबी अकरम का फरमान सुनाइए जिसको अल्लाह के नबी से आपने सुना हो। हजरत अबू हुरैरा कहते मैं बहुत थका हुआ हूं, 70 किलोमीटर का सफर मैं करके आया हूं, मेरी ऊँटनी भी थकी हुई है, आज मैं थककर चूर हूं, इंशाअल्लाह कल मैं आपको नबी अकरम की कोई हदीस जरूर सुनाऊंगा। सुबह होती है, लोग मस्जिद में पहले ही से भर जाते हैं जोहर के टाइम पर कि आज अबू हुरैरा कोई हदीस सुनाएंगे, अबू हुरैरा मक्के से आए हैं कुछ फरमान सुनाएंगे। कोई बाहर का आया हुआ मौलवी, कोई बाहर का आया हुआ आलिम जब आपकी बस्ती में आता है तो आपका मजमा ज्यादा हो जाता है, चलो आज फला आ रहे हैं आज उनको सुनते हैं, आज फला की तकरीर सुनने जा रहे हैं, जैसे आपकी भीड़ लग गई। अबू हुरैरा मक्का से कहते ताइफ की बस्ती में उनको सुनने के लिए एक अच्छी खासी भीड़ जमा हो गई। अबू हुरैरा मस्जिद में जाते हैं, नमाज पढ़ाते हैं और नमाज पढ़ाने के बाद फिर खड़े होकर कहते हैं लोगों आज मैं अल्लाह के रसूल की हदीस सुनाने जा रहा हूँ, इस हदीस को मैंने अल्लाह के नबी की जबान से सुना है, लेकिन उस हदीस को सुनाने से पहले मैं एक ऐलान करना चाहता हूँ, एक अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ, और मेरा अनाउंसमेंट भी है, मेरा ऐलान यह है कि आप लोगों में से इस मस्जिद में जितने भी लोग आए हुए हैं, इस मस्जिद में जितने भी लोग बैठे हुए हैं, अगर कोई शख्स अपने किसी रिश्तेदार से नाराज है तो पहले यहां से उठकर चला जाए। मौलाना जगजीत अगर कह दे कि जो अपने रिश्तेदार से नाराज है वो तो यहां से उठ के चला जाए, तो मैं समझता हूं कि सबसे पहले तो स्टेज ही खाली हो जाएगा। हम आप लोगों की जिम्मेदारी क्या है, पहले तो मौलवी लोग हम जैसे लोग ही भागेंगे, क्योंकि कोई ऐसा नहीं होगा जो किसी दूसरे से नाराज नहीं है। पहले स्टेज ही खाली हो, बॉल तो हटा लीजिए ना, पिल्लू गिर रहा है ऊपर से, दिक्कत हो रहा है, ये बंद करो, तो ही तो बोल रहे हैं। पूरे मजमे में पूरी मस्जिद में सिर्फ एक आदमी मिला, बस एक आदमी, उसने अपना चेहरा छिपाया, उसने अपना चेहरा छिपा लिया, कंबल से चेहरा छिपाने के बाद वो वहां से निकला, मस्जिद के दरवाजे के बाहर खड़े होकर कहता है कि अबू हुरैरा मैं अभी आ रहा हूं, मेरी खाला मुझसे नाराज है, मेरी खाला मुझसे नाराज है, मैं जाता हूं अपनी खाला से माफी तलाफी करके आता हूं, जब तक मैं आ ना जाऊं आप कोई हदीस नहीं सुनाएंगे, क्योंकि मैं महरूम रह जाऊंगा, दीन की बात सुनने से मैं महरूम रह जाऊंगा, जब मैं आ जाऊं तभी आप सुनाना। शौक भी देखिए कितना था, आप लोगों की तरह शोर और शराबा नहीं होता था, जब कोई हदीस पढ़ी जाती थी या कुरान की आयत, सहाबा अपने सरों पर बैठी हुई पंछी भी नहीं उड़ाया करते थे, ये तुम्हारी गैरत है, ये तुम्हारी बेशर्मी और बेहयाई है, कुरान की और हदीस की बातें हो और तुम जलेबियां खरीदो, कुरान और हदीस की बातें और तुम हु हल्ला करो, कुरान और हदीस की बातें और तुम शोर शराबा करो,
पता नहीं अल्लाह का अजाब क्यों नहीं आता, वरना हम इस अजाब के मुस्तहिक हैं कि जमीन फट जाए और हम इसके अंदर फंस जाए। ये पता नहीं ऊपर वाले का क्या है, वो गर्व है कुरान हदीस की महफिल हो और आप शोर करें हंगामा करें और इसके बावजूद वो रहम कर रहा है। आए अबू हुरैरा मैं भी आता हूं, वो नौजवान उठा अपनी खाला से माफी तलाफी करके आया और आकर कहने लगा आए अबू हुरैरा मेरी खाला ने मुझे माफ कर दिया है, अब मुझसे कोई नाराज नहीं है, अब आप हदीस सुनाइए। अबू हुरैरा फरमाते लोगों मैं यही हदीस सुना देता हूं कि मैंने ये बात क्यों कही, एक आदमी भी अगर किसी से रिश्तेदार है तो वो यहां से चला जाए, जब तक वो आदमी जो अपने रिश्तेदार से नाराज रहेगा मैं कुरान हदीस की बात नहीं बताऊंगा। ये बात मैंने क्यों कही थी लोगों, मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी, जुमे का खुतबा था, मिंबर के ऊपर मोहम्मद रसूलुल्लाह खड़े थे, खुतबा दे रहे थे, जुमे की खुतबे में अल्लाह के नबी ने ऐलान किया, आपने फरमाया जिस महफिल में जिस मजलिस में एक आदमी भी अपने किसी रिश्तेदार से नाराज होता है, एक आदमी भी अपने किसी रिश्तेदार का से दुखी होता है नाराज होता है तो पूरे के पूरे मजमे पर पूरी की पूरी महफिल पर फिर रहमत नाजिल नहीं होती, सकीनत नाजिल नहीं होती, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत फिर नाजिल नहीं होती। इमाम बुखारी इस वाक़े को अपनी किताब अल अदबुल मुफ़रद के अंदर नकल करते हैं, एक आदमी भी जिस महफिल में बैठा हो और वो किसी रिश्तेदार से नाराज हो तो फिर पूरी महफिल पर रहमत के फरिश्ते नाजिल नहीं होते, रहमत नाजिल नहीं होती। हमारी किसी मजलिस में अल्लाह बेहतर जाने की रहमत उतरती होगी कि नहीं, क्योंकि एक आदमी अगर किसी से नाराज है तो रहमत नहीं उतरती, यहाँ तो हर आदमी नाराज है, यहाँ तो ये ऐसा कोई एक दो ही हो इल्ला माशाल्लाह जो ये कहते हैं कि हमसे कोई नाराज नहीं, मौलवी चर्चीज भी नहीं कह सकता हमसे भी तमाम नेता लोग नाराज हैं, मुस्लिम नेता भी नाराज है, अपने भी नाराज हैं, बेगाने भी परेशान हैं, कोई नहीं कह सकता कि मेरा सब कुछ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम ऐलान कर दिया, साफ तौर पर कह दिया, और इस हदीस को नोट कर लो नौजवानों, बूढ़ों से ज्यादा तुम नोट करो, अपने जहन में बिठा लो, ला यदखुलुल जन्नता कातिउ रहमिन। अल्लाह के नबी ने फरमाया रिश्तेदारी को तोड़ने वाला, रिश्तेदारियों में बिगाड़ करने वाला, रिश्तेदारी को कत ताल्लुक करने वाला, रिश्तेदारियों में दरार पैदा कराने वाला, रिश्तों में कत ताल्लुक कराने वाला, रिश्तों को खराब करने वाला जन्नत के अंदर दाखिल नहीं होगा। ला यदखुलुल जन्नत कातिउ और रहमिन, जन्नत के अंदर रिश्तेदारी को तोड़ने वाला दाखिल नहीं होगा। अल्लाह के रसूल ने ये कह दिया कि कुर्ते को अगर पेशाब से धोगे तो पाक नहीं होगा, तो आप जानते हैं कि अगर एक बूंद भी पेशाब की अगर कुर्ते पे गिर गई तो हमारी नमाज नहीं होगी जब तक हम उसको धोलेंगे नहीं। जब आप इस हदीस पर इतना एतमाद करते हैं तो इस हदीस पर भी एतमाद करो कि जो रिश्तेदारी को धोलेगा वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। जो मुसलमान अपने किसी दूसरे मुसलमान भाई से 3 दिन से ज्यादा नाराज रहता है, ये भी लीजिए, 3 दिन से ज्यादा नाराज रहता है, 3 दिन से ज्यादा दुआ सलाम बंद रखता है तो 3 दिन तक तो उसकी नमाज और रोजा कबूल होगा, लेकिन 3 दिन के बाद अल्लाह के नबी फरमाते हैं न उसकी नमाज कबूल न उसका रोजा कबूल, ला सरफन वला अदलन, न उसकी कोई फर्ज इबादत कबूल न उसकी कोई नफली इबादत कबूल। पढ़ते रहिए, हाजी साहब हो गया अपने घर में, मौलाना साहब हो गया अपने घर के, रसूल की हदीस से बढ़कर थोड़ी है। आप अगर अपने किसी मुसलमान रिश्तेदार खत्म करो, रिश्ते नहीं, यहाँ एक आम मुसलमान की बात करती है, अगर आप अपने किसी मुसलमान भाई से 3 दिन से ज्यादा नाराज हैं, 3 दिन से ज्यादा बोलचाल नहीं करते हैं तो आप जुमे की नमाज पढ़ते हैं पढ़ते रहिए, तहज्जुद पढ़ते हैं पढ़ते रहिए, रोजे रखते रखते रहिए, हज करते करते रहिए। एक एक आदमी का जवाब देने बैठे हुए हैं,
आदमी ये नहीं समझता है कि प्रोग्राम क्या चल रहा है, मौजू क्या चल रहा है। तो लायक रिश्तेदारी का ताल्लुक खत्म कराने वाले लोग जन्नत में जाते हैं। इन्नक लतसिलु रहिम, आपको रिश्तेदारी को अखलाक बताया जा रहा है। तहमिलुल कल्ला, आप तो मजदूरों का बोझ उठाते हैं, अपने सर पर लाद कर ले जाते हैं और उसको उसके मकाम पर पहुंचा देते हैं। जंगल है, एक बूढ़ी औरत 70 साल की उम्र को क्रॉस कर चुकी है, लकड़ियों का गट्ठर बांध लिया है, जंगल में लकड़ियां, अब उसको उठाकर अपने सर पर रख रही है तो गिर रही है। बुढ़ापे में लालच और पड़ जाता है, लोग कहते हैं बुढ़ापे में आदमी सुधर जाता है, नहीं, बुढ़ापे में लालच और पड़ जाता है। बेटा जहेज नहीं लेना चाह रहा है, लेकिन बुढ़ा उसका बाप कह रहा है ये लाख ले ले। لو كان لي ابن آدم وادیان من مال, مال اور دولت سے بھرے ہوئے دو گودام بھی ہو, دو وادیاں بھی, دو جنگل بھر کے بھی مال مل جائے, تب بھی اس کا پیٹ نہیں بھرے گا, جوفر ابن آدم نہیں بھرے گا, وہ چاہے گا کہ تیسرا ایک اور مل جائے, تو بتا سالس ایک اور مل جائے, ولا یملأ جوفر ابن آدم الا التراب, आदम के बेटे के पेट इस बुढ़े आदमी की हिस और लालच कब्र की मिट्टी ही दूर कर सकती है, यानी मरने के बाद ही आदमी का लालच खत्म हो सकता है, जब तक जिंदा है और अरे तुमको 1 लाख मिल तो गया, अल मिन मजीद, और देखा नहीं लड़कियां जितने कपड़े उतारती जा रही है अपने जिस्म से शॉर्टकट, नौजवान कह रहा और यहां तक कि बिल्कुल नंगी हो गई फिर भी उसका पेट नहीं भर रहा है, उसका बस चले तो उसकी खाल भी दो। इसी तरह अल्लाह ताला ने मिसाल दी है, कयामत के दिन जब जहन्नम में जहन्नमियों को डाला जाएगा, फिर जहन्नम से कहा जाएगा हलिम तल्लक, आए जहन्नम क्या तू भर गई, तो जहन्नम भी कहेगी हलिम मजीद, और चाहिए, अल्लाह ताला और भी जहन्नम में लोगों को डालेगा, फिर कहेगा आए जहन्नम क्या बस, वो कहेगी हलिम मजीद, और है तो और दे दे, अल्लाह डालता रहेगा, जहन्नम कहती रहेगी और लास्ट में अल्लाह ताला अपना पैर जमीन के अंदर जहन्नम के अंदर रख देगा, ले अपना पैर, और जहन्नम की आग अल्लाह का पैर जलाएगी, जैसे अल्लाह अपना पैर जहन्नम के अंदर डालेगा वो कहेगी बस बस बस, अब वो बूढ़ी औरत लकड़ियों का गट्ठर बांध चुकी, मालूम है नहीं उठेगा फिर भी बांध, और इकट्ठी कौन बांध बांध आएगा, जंगल में बहुत सारी लकड़ियां इकट्ठी कर ली, सर पे रख ली, अब चलिए बार बार गिर रही है, लालच में लकड़ियां ज्यादा इकट्ठी कर ली लेकिन गिर रही, अल्लाह के नबी की नजर पड़ी, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने उसके लकड़ियों के गट्ठर को अपने सर के ऊपर रख लिया और लेकर चलने लगे, चलो माँ मैं तुम्हारे घर तक तो मैं छोड़ देता हूँ, उसको उसके घर पर छोड़ा, वो एक बर्तन ले आई, कहने लगी बेटे जरा ही मेरी बकरी का दूध दुल दे, दूध तो दे, मैं तुझे पिलाऊंगी तो भूखा होगा, जंगल से इतनी दूर से मेरी लकड़ियां लेकर आया है, अल्लाह के नबी ने उसकी बकरी का दूध दो दिया, उसने कहा बेटे पी ले, एक प्याले में भर के लाई, अल्लाह के नबी ने दूध पी लिया, कहने लगी बेटे ये बताओ कहां के रहने वाले हो, कहां किस बस्ती के, फला बस्ती का रहने वाला हूं, रुक अंदर जाती है, कॉटन लेके आती है, रुई कॉटन रुई लेके आती है, कहती है बेटे ये पकड़ का क्या है, ये कॉटन है रुई है, बेटे इसको अपने कान में डाल ले, तू जिस मोहल्ले में तू जिस बस्ती में रहता है उसी बस्ती में मैंने सुना है मोहम्मद नाम का कोई जादूगर पैदा हुआ, इससे कह रही है
اس بستی میں محمد نام کا کوئی جادوگر پیدا ہوا ہے. بیٹے میں نہیں چاہتی کہ محمد کا جادو میرے اوپر چلے. بیٹے میں تیری ماں کے درجے میں ہوں. تو اتنا سچا شریف انسان, کہیں محمد کا جادو تیرے اوپر چل گیا تو تو بھی باپ سے الگ ہو جائے گا, ماں سے الگ ہو جائے گا, بیٹوں سے بیوی سے الگ ہو جائے گا. محمد کی بات جس جس نے مانی, محمد نے باپ کو بیٹے سے, بیٹے کو باپ سے جدا کرا دیا ہے. محمد رسول اللہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, کہنے لگے ٹھیک ہے اماں, لاؤ روئی مجھے دے دو کاٹن. روئی لیو, چلنے لگے. اس بڑھیا نے پیچھے سے آپ کا دامن پکڑ کے کھینچا, کہنے لگی بیٹے رونے کی وجہ بتا, میں نے تو تجھے سمجھایا تھا لیکن تو رو رہا ہے, تیرے آنکھوں میں آنسو, تو نے تو میرا دل خوش کیا ہے, تو نے تو میرا کلیجہ ٹھنڈا کیا ہے, اور میری وجہ سے تیری آنکھوں میں آنسو آ گئے, رونے کی وجہ بتا. کہنے لگی بتا کیوں رویا ہے. اللہ کے نبی کہتے ہیں ماں میں نے تیرے اوپر کون سا جادو کیا ہے, میں نے کب کہا ہے کہ تو کلمہ پڑھ لے, تو لکڑیاں سر پہ رکھے ہوئے تھی بار بار گر رہی تھی, میں نے تیری لکڑیوں کا بوجھ اپنے سر پر رکھ لیا, تجھے تیرے گھر تک پہنچا دیا. تو نے کہا بکری کا دودھ دو دے, میں نے بکری کا دودھ دو دیا. تو نے کہا ایک پیالہ دودھ تو بھی پی لے, میں نے پی لیا. ماں میں نے تیرے اوپر کون سا جادو کیا, کہتی ہے تیری بات تھوڑی کر رہی ہوں, محمد کی بات کر رہی ہوں. عبداللہ میں عبد المطلب کا پوتا ہوں, میں عبداللہ کا بیٹا ہوں, میں آمینہ کا لخت جگر ہوں, میں ہی محمد ابن عبداللہ ہوں. بار بار دیکھیے اس نے اپنے دودھ کے پیالے کو زمین پر پھینک دیا, چیخ دیے ہاتھی ادگا ابائی اسلام, اے میرے بیٹے اگر تو محمد ہے تو میرے قریب آ جا, اور قریب آ جا, مجھے کلمہ پڑھا دے, میں اسلام پر بیعت کرنے کے لیے تیار ہوں. بیٹے میں اسلام لانے کے لیے تیار ہوں, کیونکہ یہ چہرہ کسی جادوگر کا چہرہ ہو ہی نہیں سکتا, یہ چہرہ کسی چوٹے کا چہرہ ہو ہی نہیں سکتا, یہ چہرہ بتلا رہا ہے کہ یہ جادوگر ہو ہی نہیں سکتا ہے. اگر تو محمد ہے تو میں مسلمان ہونے کے لیے تیار ہوں. اِنَّكَ لَتَصِلُ الرَّحِمَ وَتَحْمِلُ الْكَلَّ, رشتے داریوں کو جوڑیں گے, مزدوروں کا بوجھ اپنے اوپر اٹھائیں گے. تقسیم المعدوم, جس کے پاس کھانے پینے کو کچھ نہیں ہوگا اس کو کھانے پینے کو دے دیں گے. وہ بوڑھی عورت جو روزانہ کوڑا پھینکتی تھی اور ایک دن دیکھا ہے ہی نہیں, آپ کھڑے ہیں ہم چلے جائیں گے, بیچاری بعد میں آئے گی, پتا چلا محمد گئے تو اس کو تکلیف ہوگی, دل کو دے گا. بیٹھے راہ گزرنے والوں نے کہا محمد کیسے بیٹھے ہو, تو وہ بڑھیا نہیں آئی, بڑھیا آئے گی کوڑا پھینکے گی, اس کے دل کو تسلی ملے گی, تب جائے گی. آج کے اس دور میں اگر میں کہیں ایسی جگہ بیٹھ جاؤں جہاں روزانہ مجھے دو چار جوتے اور انڈے پھینکے جاتے ہوں میرے اوپر, اور ایک دن نہ پھینکے جائیں میں وہیں بیٹھ جاؤں, تو لوگ کہیں گے کتنا بڑا پاگل آدمی ہے, کیا فکر آپ کے اوپر. آج کے اس دور میں ایسے شخص پاگل کہا جائے گا. لوگوں نے کہا کہ آج وہ نہیں آئے گی, کہا کیوں, کہا وہ تو بیمار ہے. آپ نے جو پورے دن محنت کی تھی اور جو کھجور اس محنت کے بدلے میں ملے تھے, وہ کھجور لے کر اس بوڑھی عورت کے پاس چلے گئے, دروازے کو دستک دی, اس نے دروازہ کھولا, دیکھا محمد ابن عبداللہ, آپ نے کہا ماں آرام کرو, بار بار دیکھ رہی ہیں جاؤں گا بیٹے کیسے آئے. ماں میں گزر رہا تھا, میں نے دیکھا کہ تم کوڑا پھینکنے نہیں آئی ہو, پتا چلا کہ تم بیمار ہو تو میں تمہیں دیکھنے چلا آیا, تمہارا کوئی بیٹا نہیں ہے لیکن بڑا کمینہ ہے, بیماری کی خبر سن کر بھی مجھے دیکھنے نہیں آیا. آپ نے کہا ماں کوئی بات نہیں, جب تک تمہاری دیکھ ریکھ کرنے والا کوئی نہیں میں تمہاری دیکھ ریکھ کروں گا, یہ کھجور لو. آپ نے وہ کھجور اس بوڑھی عورت کو دے دیے,
थोड़ी देर उसके पास बैठे, दबा का उसका इंतजाम कर दिया। जब आप जाने लगे तो उसने भी पीछे से कुर्ता चादर पकड़ कर खींच ली। कहने लगी, बेटे मैंने इतने करीब से तुझे कभी नहीं देखा था, आज इतने करीब से मैं तुझे देख रही हूँ। तेरे चेहरे से उड़ने वाली लाइट, तेरे चेहरे से चमकने वाली रोशनी ने, तेरे चेहरे की चमक ने, तेरी पेशानी की चमक ने मुझे बदला दिया है। तेरी आंखों ने मुझे बता दिया है कि ये चेहरा झूठे का चेहरा नहीं हो सकता है। बेटे मैं बूढ़ी जरूर हो चुकी हूँ, लेकिन इस्लाम लाने के लिए मैं अब बेचैन हूँ। बेटे मुझे भी कलमा पढ़ा दे, मुझे भी मुसलमान कर दे, मैं तेरे अखलाक से प्रभावित हो गई हूँ, मुतासिर, और बूढ़ी हो कलमा पढ़ लिया, इस्लाम ले आई। जबकि उस बूढ़ी हो इस्लाम लाने से क्या फायदा था नबी को? बस खुशी मिल गई कि अल्लाह ताला ने आपको मेहमान नवाजी करते हैं। आपके घर पर कोई मेहमान आ जाए तो आपके घर से कोई मेहमान ऐसे ही नहीं जाता है बगैर खाए पिए। वो तो मुसलमान, एक काफिर भी चला आया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भागता हुआ और रात के अंदर आया। कहा, रास्ता खतरनाक है, आज रात में आपके यहां रुकना चाहता हूं। अल्लाह के नबी ने कहा, सो जाओ। सुला लिया उसको। वो बिस्तर पर जब सोने के लिए जा रहा है तो आप उससे पूछते हैं, तुम सुबह से चले हुए हो, रास्ते में तो कहीं खाना वाना खाया नहीं होगा, भूख तो लगी होगी। कहने लगा, जी। आपने कहा, कुछ खाओगे? घर में कुछ है नहीं खाने को, लेकिन कभी पूछ रहे हो काफिर से कुछ खाओगे? कहने लगा, देखी और नेकी भी पूछ कर करेंगे, आपको मालूम है कि मैं भूखा हूं। अगर आप कह रहे हैं खाएंगे, अगर हो तो दीजिए। अल्लाह के नबी के पास सिवाय बकरियों के दूध की कुछ नहीं था। आप जाते हैं और एक बकरी का दूध धोकर लाते हैं और उस काफिर के हाथ में देते हैं, कहते पी लो। उस आदमी ने फौरन प्याला लिया और पीना शुरू कर दिया और पी गया, एक बकरी का पूरा दूध पी गया। आपने कहा, और पियोगे? अब सवाल जवाब दे दिया। आपने उससे कहा, और पियोगे? उसने कहा, जी। आजकल के मेहमान थोड़ी देखेंगे, दिल तो हो रहा है कि और खाने को मिल जाए, लेकिन मेजबान से कहकर बस रखने दे रहे और को डालता जा रहा, अपने बस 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 करो, ये पकड़ भी कर बाबा, बस दूर से कह रहा बस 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 बस, और डालता जा रहा। और वो उसका उठक देखिए कितना बड़ा मुंह फटता। आपने कहा, और पियोगे? कहता है, जी। आप दूसरी बकरी का दूध धोकर लाए और दूसरी बकरी का दूध भी उसको पिला दिया। जब दूसरी बकरी का दूध भी आपने उसको दे दिया तो आपने उससे दूसरी कभी पी? आपने उससे कहा कि पेट नहीं भरा? कहता, नहीं। सुबमा अलूसरा, फिर आप गए लाए। मुस्लिम शरीफ की हदीस के अल्फाज है, तीसरी बकरी का भी। आपने कहा, क्या हुआ? और कोई हल में मजीद वाली बात है? आपने कहा, और कहता, बार बार क्या पूछ रहे हो? पेट भर जाएगा तो खुद ही बदला दूंगा ना, ऐसा आदमी नहीं मिलेगा। मेहमान भी पहली बार, काफिर भी है और कह रहा है कि लाते जाओ पिलाते जाओ, पेट भर जाएगा, मैं खुद ही बता दूंगा क्या भर गया। आपने चौथी बकरी का दूध धोकर पिलाया, पी गया। पांचवी का भी पिलाया, वो भी पी गया। छठी का लाया, वो भी पी गया। हम जैसे लोग होते तो आप कहने लगते कि मौलवी का पेट है इंडिया गेट, तो पीता चला जा रहा है, कितना खाता मौलवी तो वैसे ही बदनाम है। मुस्लिम के अल्फाज ये कि वो सात बकरियों का दूध पी गया और सात बकरियों का दूध पीने के बाद कहता, बस अब हो गया, अब मेरा पेट भर गया, अल्लाह के रसूल ने भी सुकून का सांस लिया होगा, चलो भर हो गया। आपने कहा, सो गया, बिस्तर लगा दिया, बिस्तर लगा सो गया। अब आप जानते हैं ओवरलोडिंग है,
ज्यादा पी गया है दूध। कहते हैं जब किसी जगह शादी होती है और दावत आती है तो लोग दोपहर में खाना नहीं खाते कि शाम को हम खाएंगे जमकर, तो थोड़ा भूखा रहते हैं शादी की जगह। जब शादी में पहुंच जाते हैं तो जितना खाना चाहिए उससे और ज्यादा खा लेते हैं, क्योंकि अच्छा खाना है ना, और या किसी के यहाँ मेहमान बन गए और देसी मुर्गा खस्सी तो थोड़ा ज्यादा। इसने भी दो बकरियों का दूध पीने वाला सात बकरियों का दूध पी गया, ओवरलोडिंग, रात में ही लैट्रिन लग गई, पेट खराब हो गया, लूज मोशन हो गया और जिस चादर पर सो रहा था उसी पर उसने मोशन कर, उसने सोचा चलो अभी तो सब सो रहे हैं भाग जाओ, सुबह खुद ही मोहम्मद धुलेंगे, मोहम्मद के साथ ही भाग जाओ, अभी कौन धुलता है। मोशन कर दिया, लैट्रिन निकल गई उसकी और रात ही में दरवाजा खोला और भाग गया। थोड़ी दूर आगे बढ़ा, उसको याद आई कि मैं सोने की अंगूठी पहने हुए था, वो बिस्तरी के ऊपर गिर गई है। चलिए अभी तो सब सो रहे होंगे, मैं अपने सोने की चीज उठा लाऊं बिस्तर से। वो लौट कर वापस आया, देखा दरवाजा जैसे मैंने खोला था वैसे ही खुला हुआ है, वो अंदर घुसा। उसने दाएं बाएं नजर डाली, एक जगह चिराग जल रहा है, वो चिराग के करीब गए तो क्या देखते हैं कि वहां एक कुआं है और कुएं से पानी खींच कर एक आदमी बैठा हुआ है, वो इस चादर को धुल रहा है। ये वो चिराग के करीब, उस कुएं के करीब जाता है तो क्या देखता है, कुएं से पानी खींचने वाले कोई और नहीं है, मोहम्मद रसूलुल्लाह है, और इसकी गलाजत को इसकी गंदगी को जो चादर पे कर गया था।